हाय गाइस, मेरा नाम फैज़ आलम और आप देख रहे हैं साइट लर्निंग सेंटर। एक बार मैं फिर आपके लिए आ गया हूँ नया लेटेस्ट वीडियो लेके, जो साइट के रिलेटेड है। कंस्ट्रक्शन साइट में बहुत सारे इम्प्रूवमेंट करने का अभी बाकी है, जो आप अपने आइडिया से उसको इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। जैसे कि मैंने आप लोगों ने देखा होगा, ऑब्जर्व किया होगा, साइट पे बीम, जब माइवान में जब बीम बांधी करते हैं, कोई भी बीम बांधी करते हैं, तो आपको वहाँ पे जब बीम कॉलम में जाता है वहाँ पे जोगल मारने की ज़रूरत पड़ती है। तो आप जोगल वहाँ पे फिर मशीन पे लेके जाते हो, आपका जहाँ पे यार्ड रहता है वहाँ से मार के भेजना पड़ता है। आपको वहाँ से परफेक्ट भी कभी कभी नहीं मिलता है। तो यहाँ पे एक मशीन ऐसा मार्केट में आ गया जो बहुत ही सिंपल है और बहुत ही लाइट वेट है। कुछ 4 से 7 किलो का रहता है, उसको एक आदमी आराम से हैंडल कर सकता है। और उसको मैनुअली आप वहाँ पे मेज़रमेंट करके मार्किंग के हिसाब से आपको जैसा बेंडिंग करना है, जैसा आपको जोगल, जैसा आपको क्रैंक मारना है, आप कोई भी डायर को, यानी कि 40 के डायर तक आप वहाँ पे जोगल या बेंड, कोई भी बेंडिंग कर सकते हो, एकदम आसानी से कर सकते हो। इसमें कुछ भी बड़ी बात नहीं है। तो दोस्तों ये आपको इंस्ट्रूमेंट, आपको मशीन इंटरनेट पे मिल जाएगा। आप इंटरनेट पे अगर ढूंढेंगे तो आपको ये आराम से मिल जाएगा, इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। आप इंटरनेट पे जाइए और उस पर इंटरनेट पे सर्च कीजिए मैनुअल बेंडिंग मशीन। आपको बहुत सारे पिक्चर, बहुत सारे फोटोज़, बहुत सारे कॉन्टेक्ट नंबर आ जाएंगे। आप उस पर जाके वो मशीन को परचेस करके आप अपना काम को स्मार्ट बना सकते हैं और अपने काम को एकदम नए सिरे पे ला सकते हैं। एकदम सिंपल है, बहुत ही अच्छा है। आप इसको ला के अपना काम स्मार्ट कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। आपने देखो, एक प्रॉब्लम आ सकती है, आप कंपनी के लिए काम कर रहे हैं, कंपनी आपका हेल्प नहीं कर सकती कभी कभी, तो आपको कंपनी को, अपने मैनेजर को बताना पड़ेगा, अच्छे से समझाना पड़ेगा, सर ये इसमें प्रॉफिट है। अच्छा, इसमें लेबर का भी कम खपत होती है। जैसे आप लोगों ने साइड पे मैन्युअली अगर माइवान पे मार रहे हैं, तो आपका माइवान का प्लेट रहता है कुछ 5 से 7 mm का, वो प्लेट का भी डैमेज हो जाता है। और दूसरी चीज़ ये है कि आपको, अगर एक टीम वहाँ पे 4 बीम करेगा कुछ 12 घंटे में बड़ा बीम, तो वो 8 बीम 6 बीम कर सकता है अगर मैनुअली ना पड़ेगा, क्योंकि ये 2 बंदे आराम से कर लेंगे इसको। एक बंदा मशीन पकड़ेगा और एक बंदा स्टील, 2 बंदे इसको आराम से बेंडिंग एक फटाक से हो जाएगा। और उसमें कैसे रहता है कि एक बंदे यहाँ पकड़ते हैं, 2 बंदे डाई खींचते हैं, 2 बंदे इधर रहता है, यानी कि 4 बंदे को उसमें काम रहता है, यानी कि डबल का अपना फायदा हो जाएगा। जो एक बंदा 4 बीम करता है जोगल मार के, उसमें वो बंदा 8 बीम कर सकता है। एकदम सिंपल है ये, अपने काम में इम्प्रूवमेंट ला सकते हैं। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही है। मुझे यकीन है कि आपको मेरे वीडियो के माध्यम से ज़रूर समझ आया होगा और आप साइट पे इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। कुछ आपको डाउट्स है तो नीचे कमेंट में मुझसे पूछ सकते हो, उसका जवाब मैं ज़रूर दे दूंगा। अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब, लाइक का बटन ज़रूर दबा दीजिए, ताकि आपको नया लेटेस्ट वीडियो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे और आप देख के आगे बढ़ते रहें। तो दोस्तों, फिर मिलते हैं आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।